जय जगन्नाथ स्वागत करुच्ची ट्रू एंड रियल यूट्यूब चैनल को जोठिकी आपण माने केवल सत आउ बड़ लेटेस्ट अपडेट पाई परिबे। आउ आजिर सबुठारु बड़ लेटेस्ट अपडेट है एबे जहाँ किसी लेटेस्ट अपडेट आसूची आसंता काली ठारू पुणी आम ओडिशा रे किछि जिला मानकरे भल वर्षा हेबो, किछि जिला मानकरे हेवी टू वेरी हेवी रेनफॉल बा प्रबल रु अति प्रबल मात्रा रे वर्षा हेबो। किछि जिला मानकरे आसंता 24 घंटा मध्य काल बैशाखी जनित वर्षा मध्य देखिबा पई मिलि पारे। ता माने वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी वज्रपातर संभावना मध्य अधिक अछि। तो फाइनली आसंता काली ठारू पुणी आम ओडिशा रे अधिकांश जिला मानकरे वर्षा आरंभ हेबो, जोथि पई कि जो जिला मानकरे नियंटिया वर्षा हिची से सब जिला मानकरे वाटर रिकवरी करिवार मध्य यथेष्ट अधिक संभावना अच्छी। तो कौ जिला मानकरे आसंता 24 घंटा मध्य काल बैशाखी जनित वर्षा ता माने वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी वज्रपात हेबो। आ कौ जिला मानकरे आसंता काली ठारू पुणी 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत भल वर्षा लागिक रही पारे। ए सब को जानिबा पई निश्चित वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। नुआ करी आज चैनल को आसीथिले चैनल को सब्सक्राइब करके पाखरे आसुतबा घंटी दबाइकी ऑल कर दियंतु। आपण मानक जिला मानकरे आपण मानक एरिया मानकरे आगो को संभावना थिबा लघुचाप वर्षा बन्या बात्यार सबटर फास्ट आ लेटेस्ट अपडेट आपण मानक पाखरे पहुंच जिवो। सेमिति भल पाइबा जारी रखिबे। वीडियो को समस्त गोटे गोटे लाइक एबे ही कर देबे। देरी न करी आरंभ करबा कोन आपण माने समस्त जमिति जानते गत 28 तारिख रे बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा लघुचाप प्रभाव रे आम ओडिसा रे 2 दिन भलिया भल वर्षा हैला, किंतु वर्षार परिमाण सेते अधिक रहिलानी कि जो जिला मानकरे नियंटिया वर्षा होइतिला से सब जिला मानकरे वर्षा पानी भरण हबा सेमिति देखिबा पई मिलिला नहीं। धीरे धीरे लघुचाप दुर्बल हैला, जहा कि झारखंड छत्तीसगढ़ आड़ को मुहाइला। आ झारखंड रे प्रबल रु अति प्रबल मात्रा रे वर्षा कंटिन्यूअसली जारी रहिछि, जोथि पई कि ऊपर मुंडर अधिक वर्षा हेबा द्वारा आम ओडिसा रे किछि तळिया जिला मानकरे वर्तमान बन्या परिस्थिति सृष्टि हेलानी गोटे 2टी जिला मानकरे। कारण बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा लघुचापटी जेहेतु पश्चिमबंग बांग्लादेश उपकूल रे सृष्टि होइतिला, ओडिसा देई ताहा अतिक्रम कला। सेति पई ओडिसा रे 2 दिन भलिया भल वर्षा हैला। आउ वर्षा पर मुख्य कारण मध्य लघुचापटी वेलमार्क लो प्रेशर बा स्पष्ट दृश्य लघुचाप परिणत होइतिला, किंतु ओडिशा ठारू सबुठारू अधिक वर्षा झारखंड रे देखिबा पई मिलिला, जोथि पई कि झारखंड सीमांत किछि आम ओडिशा रा किछि जिला मानकरे वर्तमान कृत्रिम बन्या परिस्थिति मध्य सृष्टि होइछि। तळिया अंचल रे वर्तमान वाटर लगिंग बा जलबंदी परिस्थिति मध्य सृष्टि होइछि। आउ एई जो लघुचाप मूव करिकि झारखंड छत्तीसगढ़ आड़ को जाउछि, एहार प्रभाव रे आसंता काली ठारू पुणी आम ओडिशा रे किछि जिला मानकरे वर्षा हेबो। स्पेशली साउथ कोस्टल जिला गुडिकर सबुठारू अधिक वर्षा हेबो। इंटीरियर डिस्ट्रिक्ट मानकरे मध्य भल वर्षा हेबो। किछि जिला मानकरे हेवी टू वेरी हेवी रेनफॉल बा प्रबल रु अति प्रबल मात्रा रे वर्षा हेबार संभावना अधिक अछि। ता सहित आसंता 4 ରୁ 5 तारिख मध्य पुणी एक ट्रप लाइन सृष्टि होबा पई जाउछि, जहाँकि आंध्र उपकूल बंगोपसागर पखरु नेकी राजस्थान पर्यंत व्यापीबार संभावना यथेष्ट अधिक अछि। जहाँकि किछि वेदर फोरकास्ट मॉडल रो लेटेस्ट एनालिसिस रु जाना पडुछि कि ट्रप लाइन जो सृष्टि होबो एहार प्रभाव रे मध्य किछि जिला मानकरे घड़घड़ी सह भल वर्षा हेबार मध्य संभावना अछि। पुणी 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत कोहला पाग किछि जिला मानकरे करि पारे। तुहा को तुहा वर्षा किछि जिला मानकरे हेइ पारे। वर्षा कंटिन्यूअसली 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत मध्य लागिकी रही पारे। ता माने ओवरऑली लघुचाप जो मूव करिकी झारखंड छत्तीसगढ़ आड़ को गला, यार प्रभाव में आसंता काली ठारू वर्षा हेबो। आउ जो वर्षा गोटे 2 दिन भली लागिक रहिबो, परे परे पुणी ट्रप लाइन प्रभाव में पुणी आम ओडिशा रे 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत भल वर्षा देखिबा पई मिलि पारे। ओवरऑली 4 ରୁ 5 दिन नहेले भी 3 दिन भली आम ओडिशा रे आसंता काली ठारू भल वर्षा देखिबा पई मिलिबो। किछि जिला मानकरे हेवी रेनफॉल, किछि जिला मानकरे मझिरे मझिरे अल्प स्थान मानकरे हेवी टू वेरी हेवी रेनफॉल बा प्रबल रु अति प्रबल वर्षा मध्य हेबो, किंतु मैक्सिमम जिला मानकरे बिजुली घड़घड़ी सहित भल वर्षा देखिबा पई मिलि पारे। ओवरऑली जहाँ भी हो जेकोसी कारणवशत हो आम ओडिशा रे पुणी वर्षा देखिबा पई मिलिबो, जहाँ कि जो जिला मानकरे वर्तमान कृषि कार्य बाधाप्राप्त होइछि नियंटिया वर्षा जगो से सब वाटर रिकवरी करिवार यथेष्ट अधिक संभावना अछि। मौसुम वायु सक्रिय हेबो कि नहीं वर्तमान सुधा कहि हो नहीं, कारण वर्षा ऋतु सरिबा पई बसिलानी, किंतु मौसुम वायु एपर्यंत सक्रिय हैला नहीं। आ आपण माने समस्त जेमिति जानती सेप्टेम्बर मासरे जाईकी गत 2-3 वर्ष होला जहाँ कि ट्रेंड चली कि अगस्त लास्ट आ सेप्टेम्बर फास्ट आड़ को मौसुम वायु सक्रिय होची, जेते बेले कि कौन आवश्यकता न थाए, कारण सेते बेले को चाष कार्य बहु मात्रा रे बाधाप्राप्त हो सारी थाए। सेते बेले हठात कि मौसुम वायु सक्रिय हुए पर बन्या परिस्थिति पुणी सृष्टि हुए आम ओडिशा रे कंटिन्यूअसली वर्षा हवा द्वारा बन्या जल हीराकुद डैम को पसे, जहाँ द्वारा हीराकुद बंदर गेट गुड़िक मध्य खोला जाए। आम ओडिशा रे पुणी बन्या परिस्थिति मध्य सृष्टि हुए। जहाँ भी हो आम जदि चाहिबा कि ए अगस्त मास 15 तारिख मध्य जदि मौसुम वायु सक्रिय होउची ताहाले भल कथा, किछिटा साहाय्य मिल पारिबो आम कृषक भाई मानकु। कृषि कार्य सुरुखुरु रे चली पारिबो। आसंता 24 घंटा मध्य जो जिला मानकरे वर्षा भल होबार संभावना अछि, से सब जिला गुड़िक रहतले निहाती जानिकी रखंतु। ता सहित जो ट्रप लाइन प्रभाव में वर्षा हे आसंता 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत ओवरऑली जो जिला गुड़िक आग को भल वर्षा होबार संभावना अच्छी, से सब जिला गुड़िक रहतले जानिकी रखंतु। से सब जिला गुड़िक है कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, रायगड़ा, कंधमाल, कलाहांडी, ता सहित गजपति, गंजाम भी भल वर्षा हेबो, जोठी अत्यधिक नियंटिया वर्षा रेकर्ड करा जायछि। ता सहित सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, खोर्धा, पुरी, नयागढ़,
ଅନୁଗୁଳ ଢେଙ୍କାନାଳରେ ମଧ୍ୟ ଭଲ ବର୍ଷା ହେବ। ନୂଆପଡ଼ା ବଲାଙ୍ଗୀରରେ ମଧ୍ୟ ସ୍ୱଳ୍ପରୁ ମଧ୍ୟମ ଧରଣର ବର୍ଷା ହେବାର ମଧ୍ୟ ସମ୍ଭାବନା ଅଛି। ଆଗକୁ 3ରୁ 4 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏହି ସବୁ ଜିଲ୍ଲାମାନଙ୍କରେ ବର୍ଷା ହେବ। କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାମାନଙ୍କରେ ଆସନ୍ତାକାଲିଠୁ ବର୍ଷା ହେବ, କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାମାନଙ୍କରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ 2 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ବର୍ଷା। ତ ଏମିତି ଫେଜ୍ ୱାଇଜ୍ ଯେଉଁ ଜିଲ୍ଲାଗୁଡ଼ିକରେ ବର୍ଷା ହେବ ସେ ସବୁ ଜିଲ୍ଲାଗୁଡ଼ିକରେ କାଳବୈଶାଖୀ ଜନିତ ବର୍ଷା ଆଉ ଲଘୁଚାପ ଯେଉଁ ମୁଭ୍ କଲା ତାର ପ୍ରଭାବରେ ଆଉ ଟପ୍ ଲାଇନ୍ର ପ୍ରଭାବରେ ଏହି 3ଟି ଯାକ କାରଣ ବଶତଃ ଆମ ଓଡ଼ିଶାରେ କିଛି ଜିଲ୍ଲାମାନଙ୍କରେ ଭଲ ବର୍ଷା ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିପାରେ। ଆଗକୁ ୱେଦର ଫୋରକାଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ତରଫରୁ ଆଉ ଯାହା ବି କିଛି ଲେଟେଷ୍ଟ ଅପଡେଟ୍ ଆସିବ ଆଉ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାମାନଙ୍କରେ ଆଗକୁ କେତେ ବର୍ଷା ଢାଳିବ ଯାହା ବି କିଛି ଅପଡେଟ୍ ଆସିବ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଅପଲୋଡ଼ କରିଦେବି, ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଯିବ। ସେଥିପାଇଁ ନିହାତି ଚ୍ୟାନେଲ ସହିତ ଜଡ଼ିତ ହୋଇକି ରୁହନ୍ତୁ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ସେୟାର କରିବା ସହିତ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଛୋଟିଆ ଲାଇକ୍ ଦେବା ପାଇଁ ଭୁଲିବେନି। ଶେଷ ଯାଏଁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପୁଣି ଥରେ ହୃଦୟରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।